नेक्स्ट कंटिन्यू हम करेंगे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 14 से। उससे पहले वाले वीडियो में मैंने 1 से 39 का क्वेश्चन आंसर दिया, यहाँ पर 14 के आगे कंटिन्यू करते हैं। व्हाट इज क्लोरोफिल, व्हाट पार्ट डज क्लोरोफिल प्ले इन फोटोसिंथेसिस, व्हिच सिंपल फूड इज प्रिपेयर्ड फर्स्ट इन द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस, नेम द फूड व्हिच गेट्स स्टोर्ड इन प्लांट लीव्स। आई हैव गिवन टेक्स्ट, मैंने यहाँ पर जो भी है टेक्स्ट भी दिया हूँ, आप उसे नोट डाउन कर सकते हैं, सुन भी सकते हैं। नोट डाउन कर लिए तो बहुत ही अच्छा होगा, बिकॉज यू कैन राइट इन योर हैंड राइटिंग सो दैट इट विल बी इजी टू लर्न। आप जब अपने कॉपी पर राइट करोगे तो राइट करते करते भी लर्न हो जाएगी, और जब उसे लर्न करोगे ऑलरेडी लर्न होगा पढ़ के। नाउ आंसर इज क्लोरोफिल इज ग्रीन कलर्ड पिगमेंट प्रेजेंट इन द लीव्स ऑफ प्लांट, इट हेल्प्स इन द अब्सॉर्बिंग एनर्जी फ्रॉम सनलाइट ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस। बी नंबर इज ग्लूकोज एंड स्टार्च। फर्स्ट आंसर इज ग्लूकोज, व्हिच सिंपल फूड इज प्रिपेयर्ड, एंड सेकंड नेम फूड इज द गेट स्टोर प्लांट स्टार्च। नाउ क्वेश्चन नंबर 41, व्हाट क्राइटेरिया कैन बी यूज्ड टू डिसाइड वेदर समथिंग इज अलाइव, व्हाट इज मीन्ट बाय लाइफ प्रोसेस, नेम द बेसिक लाइफ प्रोसेस कॉमन टू अलाइव ऑर्गेनिज्म व्हिच आर एसेंशियल फॉर मेंटेनिंग लाइफ। नाउ answer is first what criteria, then criteria to decide whether something is alive is the moment. Now B number answer is the basic functions performed by living organism to maintain their life on this earth are called life process. The basic life processes common to all living organisms are nutrition and respiration. 42, what are autotrophs, you have to give an example also. What are the conditions necessary? One second. Yes. A number answer is autotrophs are those organisms which can make their own food from carbon dioxide and water, like green plants. And another condition are necessary for autotrophic nutrition are sunlight, chlorophyll, carbon dioxide, and water. 43 question is what are heterotrophs? Give an example and differences. Autotrophic nutrition and heterotrophic nutrition. First is those organisms which can't make their own food from inorganic substances like carbon dioxide and water and depend on other organisms for their food are called heterotrophs. Example, all animals. Yes, एक दूसरे एनिमल जितने भी रहते हैं वो दूसरे पर डिपेंड रहते हैं, उसके बाद उससे खाना बनता है. And autotrophic nutrition, it is that mode of nutrition in which an organism make its food from simple inorganic material like carbon dioxide, water. ये लोग क्या करते हैं, इस सबके प्रेजेंट में कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर के प्रेजेंट में वो अपना खाना बना लेते हैं, लाइक ग्रीन प्लांट्स. ग्रीन प्लांट्स इसके प्रेजेंट में बनाते हैं. नाउ हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, इट इज दैट मोड ऑफ न्यूट्रिशन इन विच एन ऑर्गेनिज कांट मेक इट्स ऑन फूड फ्रॉम सिंपल इनऑर्गेनिक मटेरियल लाइक कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर and depends on other organisms for its food, example animal. Yes, ये क्या करते हैं, दूसरे depend animal पर depend रहते हैं, यानी कुछ ऐसा हुआ तो उसे मिल सकता है. Now question number is 44, define a nutrient, name four important nutrients, what are the various types of autotrophic nutrition. First you have to know about nutrients. A nutrient can be defined as a substance, actually it is substance which an organism obtains from its surrounding and uses it as the source of energy and for the biosynthesis of its body constituents like tissues and organs. Now here are four important: carbohydrate, fats, proteins and mineral salt. Second answer B is the various types of heterotrophic nutrition are saprotrophic nutrition, parasitic nutrition, holorhic nutrition. Now 45 questions is photosynthesis converts energy x into energy y. Clear? What are x and y? यदि ये इसमें convert करता है तो उसे x और y को क्या बोलेंगे? Then answer is x is sunlight energy and y is chemical energy. Yes, ये इसको convert करता है. State the various steps. Steps are absorption of sunlight energy by chlorophyll, conversion of light energy into the chemical energy and excreting of water into hydrogen and the oxygen by light energy. Reduction of carbon dioxide by hydrogen to form carbohydrate like glucose by utilizing the chemical energy. Now for
46 क्वेश्चन नंबर नाउ हाउ डू प्लांट ऑब्टेन फूड प्लांट को फूड कहां से मिलता है इट इज वेरी क्लियर यू हैव टू कीप इन योर माइंड कि प्लांट को भोजन कहां से मिलता है कैसे तैयार करता है कैसे प्राप्त कर लेता है व्हाई डू प्लांट नीड नाइट्रोजन क्या नाइट्रोजन प्लांट को चाहिए हाउ डू प्लांट्स ऑब्टेन नाइट्रोजन फिर उसको मिलेगा कहां से प्लांट को ऑब्टेन करता है और उस प्रोसेस को जो खाना बनाता है उसको बोलते हैं फोटोसिंथेसिस यू कैन राइट इन अदर सेंटेंस आल्सो आप उसका सेंटेंस का फॉर्मेशन कर सकते हैं यू कैन राइट कि प्लांट्स ऑब्टेन फूड इन अ प्रोसेस इज कॉल्ड फोटोसिंथेसिस फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में खाना प्राप्त करता है भोजन बनाता है और उसे बोलते हैं फोटोसिंथेसिस प्लांट नीड नाइट्रोजन टू मेक प्रोटीन एंड अदर कंपाउंड दैट मींस मैंने यहां पूछा था क्यों उसे जरूरत पड़ता है यस उसे जरूरत पड़ता है क्योंकि वह उसे प्रोटीन और अदर कंपाउंड के लिए जरूरत पड़ता है दे टेक अप नाइट्रोजन फ्रॉम द सॉइल फ्रॉम द इनऑर्गेनिक साल्ट्स कॉल्ड नाइट्रेट्स या नाइट्रेट्स वो बोल सकते हैं इन द फॉर्म ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स व्हिच आर प्रोड्यूस्ड बाय बैक्टीरिया फ्रॉम द एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन यस वहां से उसे नाइट्रोजन मिल जाता है 47 डिफाइन सैप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन पैरासिटिक न्यूट्रिशन होलोजिक न्यूट्रिशन एंड यू हैव टू गिव वन एग्जांपल आल्सो सैप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन इट इज द न्यूट्रिशन इन व्हिच द ऑर्गेनिज्म ऑब्टेन इट्स फूड फ्रॉम डेड ऑर्गेनिज्म मैटर फॉर डेड प्लांट ऑफ डेड प्लांट डेड एनिमल जो मरे हुए रहते हैं सरे हुए उससे उसको मिलता है इट इज कॉल्ड सैप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन आपको बस इतना माइंड में रखना है कि जो डेड प्लांट एनिमल है जो सरे कचरे वाले हैं जिसमें फंगी और हो जाती है पूरे कीड़े निकल जाते हैं उससे जो न्यूट्रिशन मिलते हैं सैप्रोफाइटिक बोलते हैं एंड पैरासिटिक ये जो है डाइवर्स इट्स फूड फ्रॉम द बॉडी ऑफ अनदर लिविंग ऑर्गेनिज्म ये दूसरे जीवों पर डिपेंड रहता है विदाउट किलिंग इट एग्जाम्पल प्लास्मोडियम एंड राउंड वर्म्स ऑब्टेन फूड बाय पैरासिटिक न्यूट्रिशन यस होलोजोइक न्यूट्रिशन इट इज द न्यूट्रिशन इन विच एन ऑर्गेनिज्म takes the complex organic food materials into its body by the process of ingestion. The ingested food is digested and then absorbed into the body cells of the organism. Example, human being obtain food by holotropic nutrition. Yes. Now, 48 number. Define saprophyte and parasite. We have to give two names also. Saprophytes are the organisms which obtain their food from dead plant. Clear? Protein leaves. जो सरे पत्ते होते हैं जो एनिमल्स की भी जो बॉडी का सरे पार्ट रहते हैं And parasite is the an organism plant and animal which feeds on another living organism called its host. Plasmodium and roundworm. Now 49 question is How does carbon dioxide from the air enter the leaves? Of a plant to be used in photosynthesis. Yes. How does water from soil reach the leaves of a plant to be used in photosynthesis? First answer is about carbon dioxide. Carbon dioxide gas enters the leaves of the plant through the stomata present on their surface. जो छिद्र होते हैं उसके थ्रू ये एंटर कर जाते हैं. The water required by the plants For photosynthesis is absorbed by the roots. जड़ के द्वारा पानी क्या करते हैं मिट्टी से लेकर के ऑब्जर्व करके वो प्लांट में वाटर को आगे बढ़ाता है रूट्स में और उसके ब्रांचेस में सप्लाई करता है फ्रॉम द सॉइल थ्रू द प्रोसेस ऑफ ऑस्मोसिस एंड द ऑब्जर्व वाटर इज देन ट्रांसपोर्टेड अपवर्ड ऊपर की तरफ थ्रू द जिलेम दिस इज टू द लीव्स वेयर इट इज द फोटोसिंथेसिस सेल एंड यूटिलाइज्ड इन फोटोसिंथेसिस यस यानी मिट्टी मिट्टी में पानी है उसके जड़ रूट के द्वारा आगे बढ़ता है एंड थ्रू द जिलेम यदि ये एमसीक्यू में आ गया कि किसके द्वारा अपवर्ड होता है ट्रांसपोर्टेड किया जाता है आगे बढ़ाया जाता है जिलेम एंड उसके जो पत्ते पत्ते में उसके बाद आगे कंटिन्यूसली बढ़ता है नाउ 50 नंबर क्वेश्चन इज व्हाट सब्सटेंसेस आर कंटेंड इन गैस्ट्रिक जूस व्हाट आर देयर फंक्शन द गैस्ट्रिक जूस कंटेन द सब्सटेंसेस हाइड्रोक्लोरिक एसिड एंड द एंजाइम पेप्सिन एंड मसल्स फंक्शंस हाइड्रोक्लोरिक एसिड इट मेक्स द मीडियम ऑफ गैस्ट्रिक जूस एसिडिक सो दैट द एंजाइम पेप्सिन कैन
digest the protein properly and also kills any bacteria that might have entered in stomach with food. Pepsin, the enzyme pepsin, digests the protein present in the food and converted them into the smaller molecules. Mucus, you can read the mucus also. The help in the protect the stomach wall from its own secretions of hydrochloric acid. 15 more question you have to go through. What substance are contained in the pancreatic juice? I am asking about function. Digestive enzyme and pancreatic enzyme, tryptophan, gene and lipase function. Enzyme amylase breakdown the starch. Starch ko breakdown karta hai and it helps digest the proteins, and lipase break down the most fat fats. Now 52 question is, what is the role of hydrochloric acid in our stomach? It makes the medium of gastric juice acidic so that enzyme pepsin can digest the proteins properly and also kills any bacteria that might have entered the stomach with food. And second is function of enzymes in human, help the breaking down the complex organic food material into simpler forms. अब यहाँ पर आपका total questions हो गया 42, 52. I have given 42, 52 also. इस तरह से आपका यहाँ तक question complete हो गया. You have to note down in your copy so that you can learn. आप उसे learn करने में आपको helpful होगा.